मैं डॉक्टर के.एल. सोनकर सौमित्र, होम्योपैथ। आज मैं अपने एपिसोड के होम्योपैथिक चिकित्सा एवं अनुभव के तहत नई खांसी और उसमें आजकल सूखी खांसी का बढ़ते दायरे पर बात करूंगा। सच तो ये है कि खांसी एक तरह से वायरस के कारण होती है। नई खांसी ज्यों ही सीजन बदलता है, ठंडा से गर्म, गर्म से ठंडा, तो इसके वायरस का या बैक्टीरिया का अटैक हो जाता है। दूसरा है कि ऐसे लोग जो इस्नोफिलिक होते हैं, जिनको इस्नोफिलिया का मात्रा खून में बढ़ा हुआ है, उनको भी मौसम परिवर्तन पर नई खांसी हो जाती है। आज का जो स्थिति है, इस भागती दुनिया में लोग चाहते हैं कि जल्दी से उन्हें आराम मिले। इसके लिए प्रायः अंग्रेजी दवाओं का प्रयोग वो करते हैं, चाहे चिकित्सक को दिखला करके या अपने से ही लेकर के मेडिकल स्टोरों से। और वहाँ स्थिति ये है कि लोग एंटीबायोटिक के साथ ही अन्य दवा देते हैं और जहाँ तक हो सकता है कि कार्टिसोन भी लगा देते हैं। ऐसे न भी दवा की जाए तो साधारण सर्दी खांसी बहुत जल्द ही ठीक हो जाती है। अभी मैं इस पर इन्फ्लुएंजा की बात नहीं करूँगा, लेकिन यह देखा जाता है कि पेशेंट आता है तो उसको खांसी बहुत आती है। लगभग 80% लोगों को सूखी खांसी और 20% को गीली खांसी, यानी खांसने से कफ आसानी से निकल जाता है। सूखी खांसी के जो कारण हैं, पहला काम है कि यदि पेशेंट कोई अंग्रेजी दवा और उसके साथ एंटीबायोटिक खाया है तो खांसी सूख जाती है। उसके जो गले में एक तरह का सूजन हो जाता है, तो खांसी इसलिए भी सूखी खांसी आती है। या आजकल का जो एनवायरनमेंट है पूरी दुनिया में, जो प्रदूषण है, उसकी वजह से ये देखा जा रहा है कि ज्यों ही थोड़ा सर्दी लगी कि उस सर्दी के साथ खांसी शुरू हो जाती है और मुख्य रूप से सूखी खांसी आती है। किसी का ओब्यूला बढ़ जाता है, किसी की टॉन्सिल बढ़ जाती है, किसी की फेरिंग्स बढ़ जाती है, किसी के गले में सूजन हो जाती है। यह प्रायः हो रहा है और प्रायः लगभग 50% के केसों में यह देखा जाता है कि उनकी घंटी यानी ओव्यूला निश्चित तौर से बढ़ी हुई और उन्हें लगता है कि गले में कुछ अटका हुआ है, या खाने पीने में तकलीफ होती है, या सोते हैं तो खांसी आने लगती है। तो इस तरह की स्थिति देखने को मिलती है। होम्योपैथिक दवाओं में यह गुण है कि वह बीमारी को तो ठीक ही करेगी, लेकिन किसी तरह का कॉम्प्लेक्स पैदा नहीं करेगी। हम ये देखते हैं कि खांसी, जहाँ तक नई खांसी की बात है और सूखी खांसी की बात है, होम्योपैथिक दवाओं में ऐसी परिस्थिति है कि वह लक्षण के अनुसार चलती है। ऐसा नहीं है कि सभी को एक ही दवा चलाई जाए। यहाँ अलग अलग परिस्थितियों में, अलग अलग लक्षणों में अलग अलग दवाएं हो जाती हैं। मैं इन लक्षणों के आधार पर कुछ दवा आपको बताना चाहूँगा। पहले ये देखना है कि जिसको खांसी आ रही है, यदि आप चिकित्सक हैं तो निश्चित तौर से उनकी गले की जांच कीजिए।
टार्च से या उसके साथ स्पैचुला लगा करके देखें कि पेशेंट के गले में टॉन्सिल बढ़ी है या ओव्यूला बढ़ा है या फेरिंग्स में किसी तरह की दिक्कत है या गले में किसी तरह की सूजन आ रही है। अगर ऐसी परिस्थिति है, मान लिया कि किसी पेशेंट का जो टॉन्सिल है वो बढ़ी हुई है और इस टॉन्सिल में यदि दाहिने तरफ की टॉन्सिल बढ़ी है तो हमारे यहां दवा उसके लिए मर्क आयोड है। अगर बाएं तरफ की है तो मर्क बिन आयोड है, अगर दोनों है तो मर्क साल। इसके साथ हमें देखें, कभी कभी ऐसा भी देखा जाता है कि टॉन्सिल के साथ साथ ओव्यूला भी बढ़ा रहता है और वह ओव्यूला यानी बीच की जो घंटी होती है उसे हम ओव्यूला कहते हैं, देहात में घंटी उसको कहते हैं। तो अगर वह बहुत अधिक सूजा हुआ है, मोटा सा रस्सी की तरह, तो हमें वहां एपिस्मेल देना चाहिए। अगर पतला है, लटका हुआ है, गले में नीचे तक पहुंचा हुआ है, तो हमें बेराइटा आयोड से भी काम लेना चाहिए। पहला खुराक हमको बेराइटा आयोड देना चाहिए और इसी के साथ हमें ये देखना है कि बहुत सूखी खांसी आ रही है, गले में या अंदर कफ एकत्रित हुई है लेकिन वह आसानी से निकलती नहीं है। खांसी काफी खांसना पड़ता है तब कुछ कफ निकलता है और पुराना हो गया है, तो हमें बेराइटा मूर पर सोचना चाहिए। या बार बार टॉन्सिल बढ़ रही है, ओव्यूला बढ़ रहा है, यह जो बार बार की शिकायत हो रही है, तो हमें बेराइटा आयोड निश्चित तौर से देना चाहिए। और दूसरी चीज है कि सूखी खांसी में ओव्यूला या टॉन्सिल या फेरिंग्स सूजी हुई हो, लेकिन मरीज ये महसूस करता है कि उसके गले में धुआं धुआं है, धुआं सा भरा हुआ है। इस परिस्थिति में हमें बेराइटा कार्ब पेशेंट को निश्चित तौर से देना चाहिए और उसे राहत मिलेगी। और देखें कि आदमी कुछ ऐसे पेशेंट मिलते हैं कि खांसते खांसते उल्टी करते हैं या कर देते हैं। तो जब पेशेंट खांसते खांसते उल्टी कर दे या उसको बार बार मिचली लगे खांसते खांसते, थोड़ा सा पानी गिरे, तो हमें इपिकाग देना चाहिए और इससे बहुत लाभ मिलता है। साथ ही कभी कभी ये देखा जाता है कि दिन भर खांसी नहीं आएगी, लेकिन जो ही रात में वो सोने जाएगा तो उसको खांसी शुरू हो जाती है। इस हालात में हमें अरेलिया जरूर देना चाहिए, अरेलिया रेसिमोसा। और यह देखा जाता है कि आदमी चुप है तो खांसी नहीं आ रही है, कोई बात नहीं, लेकिन ज्यों ही वो बात करना शुरू करता है खांसी इतनी आती है कि वो बात कर ही नहीं पाता। बात करना बंद कर दे, खांसी बंद हो जाएगी। तो ऐसे पेशेंट के लिए रूमेक्स बेहतरीन दवा है। और इसके अलावा कभी कभी ये देखा जाता है कि आदमी जितना खांसता है खांसी उतने ही बढ़ते चली जा रही है। खांसना बंद कर दे, खांसी धीरे धीरे कम हो जाएगी। तो हमें इग्नेशिया को नहीं बोलना चाहिए। और देखा जाता है कि खांसी इतनी सूखी खांसी आ रही है, इतनी खांसी आ रही है कि उल्टी हो या न हो, लेकिन उसका पेशाब निकल जाता है, खांसते खांसते पेशाब कर देता है, चाहे वो छोटा बच्चा हो चाहे बड़ा।
और अक्सर पुराने खांसियों में अक्सर देखा जाता है सूखी खांसी होती है और इसमें इतनी तेज खांसी आती है कि वो पेशाब कर देता है। इसमें कास्टिकम हमें देना चाहिए। और साथ में कि अगर ठंडा खाना खाने के बाद अगर खांसी आती है तो हमें हीपर सल्फर देना चाहिए। और यह देखना है कि अगर खांसी शाम में दिन भर न आए, रात भर न आए, लेकिन शाम में 4 बजे की खांसी शुरू हो गई और रात 8 बजे तक आती है तो लाइकोपोडियम देना चाहिए। और लाइकोपोडियम से निश्चित तौर से आराम मिलता है। और यह कि अगर सीटी जैसी आवाज आ रही है तो इस्पांजिया देना चाहिए। चलने फिरने से अगर खांसी बढ़ती है, आराम करने से ठीक रहती है तो ब्रायोनिया। और चलने फिरने से घटती है, आराम करने से बढ़ती है तो रस्टॉक्स। और नींद में अगर खांसी बढ़ जाती है, यूं ही सोता है खांसी बढ़ जाती है तो हमें लैकेसिस देना चाहिए। और भोर में 2 से 3 के बीच अगर खांसी आती है तो काली कार्ब निश्चित तौर से हमें देना चाहिए। साथ ही यह देखा जाता है कि आदमी खाना खाने बैठा, खांसी शुरू हुई, खा रहा है तब भी खांसी आ रही है और खाने के बाद भी खांसी आ रही है तो उसमें कैलकेरिया कार्ब निश्चित तौर से हमें देना चाहिए, उससे पीछे नहीं हटना चाहिए। और सिर्फ खाते समय ही खांसी आए, खाना शुरू किया खांसी आ गई, सोना शुरू किया खांसी आ गई, तो इस हालात में हमें लैकेसिस ही उसकी दवा है, उसे देना चाहिए। और अंतिम में ये बता दें कि कभी कभी आदमी को खांसी नहीं आती, लेकिन जो ही खाना खा लेता है उसके बाद खांसी शुरू होती है और वह परेशान होता है। तो इसके लिए हमारे यहाँ होम्योपैथ में नक्स ओमिका द बेस्ट मेडिसिन है। अब आप ध्यान दें कि तमाम सारी चीजें दे करके या कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कि क्या दें क्या न दें, तो एक ट्रिक है एकोनाइट का, हीपर सल्फर का और इस्पांजिया का। इसको हमें बारी बारी से देना चाहिए। और जहां तक पोटेंसी की सवाल है कि हम किस पोटेंसी की दवा दें, किस पावर की दवा दें, तो जहां तक ये ट्रिक है ये 200 में चलता है। जैसे एक को सुबह दिए, दूसरे को दोपहर दिए, तीसरे को रात में दिए, या एक आज दिए, कल दूसरा दिए, परसों तीसरा दिए। इस तरह से निश्चित तौर से खांसी ठीक हो जाती है। और अन्य जो हमारे यहाँ दवाएं हैं जिसकी मैंने चर्चा किया है, जहां तक बेराइटा आयोड है 1 mg से नीचे प्रयोग नहीं करना चाहिए। बाकी दवाएं 30 और 200 में आप प्रयोग कर सकते हैं और आपको निश्चित तौर से उसका लाभ मिलेगा और आप ठीक हो जाएंगे। चावल वगैरह, उत्तर प्रदेश की जो प्रकृति है, चावल वगैरह नहीं खाना चाहिए, ठंडी चीजें नहीं खाना चाहिए, केला नहीं खाना चाहिए, दही नहीं खाना चाहिए, मंठा नहीं पीना चाहिए, या जो भी चीज ठंडी है, कोल्ड ड्रिंक, बर्फ, ये सब चीज नहीं खाना चाहिए, इससे बचना चाहिए। अगर आप बचते हैं तो खांसी निश्चित तौर से ठीक हो जाएगी। यह नई खांसी के विषय में मैंने आप लोगों को कुछ बताया। जहां तक अगर लाभ हो जाएगा तो हम इसके लिए अपने आप को धन्यवाद मानेंगे। और अब मैं अपना एपिसोड यही समाप्त करते हुए, क्योंकि यह नई खांसी के लिए मैंने बताया था, मैंने इस्नोफिलिक या पुरानी खांसियों या क्रूप खांसी या हुपिंग कफ की बात नहीं की है, इसको अगले एपिसोड में कभी बताएंगे। तो आज तक का जो मेरा एपिसोड है, जो मेरा सुझाव है खांसी पर, नई खांसी के लिए, यही इतना ही है। इसी के साथ आज का एपिसोड यहीं मैं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।